नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे पौरूस जिबन केपसुल के बारे में पौरूस जिबन केपसुल आरवेदिक दवा है और या सरीर को मोटा तक रावानाने के लिए उपयोग किया जाता है या आरवेदिक दवा है या आपको हर जगां मिल जाता है आसानी से इसके बारे में इस वीडियो में हम आप से बात करेंगे दोस्तों पौरूस जिबन केपसुल आरवेदिक दवा है इसका उप्योग करने से आपका सरीर देरे देरे मोटा होने लगता है जो लोग पतली दूबले हैं वो कई तरह के दवा का उप्योग करते हैं कई तरह के डाइट लेते हैं जिम जाते हैं हाडवर करते हैं लेकिन बजन नहीं बढ़ता है लेकिन इसका उप्योग करने से बजन बढ़ने लगता है इसका उप्योग करने से एक महिने में 4-5 कजी तक बजन बढ़ ज करता है इस दवा में तीनों तरह के पिमारी है पर नॉर्मल तरह से कम करता है कुछ आदमी को बहुत तेजी से कम करता है तो थोड़ा बहुत करता है तो थोड़ा बहुत करता है लेकिन करता है देखे यह दवा आपको मेडिकल एस्टोड पर मिल जाएगा अरवेदिक एस्टो तो उसका शरीर फिट रहता है और बजन बढ़ने में उसको मदद मिलता है और जो लोग घर पे बैठे रहते हैं किसी तरह का वर्क नहीं करते हैं वह इसका उप्योग करते हैं तो उसका बजन थोड़ा तेजी से बढ़ता है और फैट का मातरा उसके शरीर में बढ़ने लगत आपका पाचन के दिया सही होता है देखिए अगर कुछ आप खाते हैं वो ठीक से पचेगा नहीं आपके सरीर में लगेगा नहीं तो आपका सरीर नहीं बनेगा तो यह आपके पाचन के दिया को सही करता है और जो आप खाते हैं उसको अच्छे तरीके से पचाता है और आपक सबाद का वजन बढ़ने लगता है अगर आपको किसी भी तरह का प्रोडलम होता है इसका अप्योंग करने से तो आपनी नजर्दीत की sitting लिए और बेतर होगा तो उस्या है अगर इसमें एस्टॉयड है तो सरकार को इस तो डगना चाहिए लाच्छ होना चाहिए और इस बहुत ब्रक्र रहाई यह वैड़नל की नहीं होना चाहिए ज़से होगा वह अपना ब्रास को अगे बडाने के लिए कि تم में आध्य माःते मिला सकता लेकिन हमेशह के यह लिक्स कोई नहीं ले सकता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर हैं और हमारे zone कर सकते हैं अगर लोग का कहना है कि इसका उफ्योग करते हैं तो सरीर करने लगता है और उप्योग छोट देते हैं तो थे-ख गर गर Pra इसका उप्यूग तो इसका उप्योग तो कि एक दम से सstop।ड़ होगा तो इसका उप्योग करें जिसे दम किसी भी तरह का इफेक्ट नहीं पड़ेगा-उफिक षड़ने आपका शरीर लिए गार तो इस तरह से उप्योग आपका छोड़ सकें झाल झाल